बड़े बड़े गीजरों की छुट्टी हो चुकी है। सिर्फ 3 सेकंड में आपके घर का पानी गर्म और जनाब सिर्फ चंद 100 रुपए के अंदर। प्योर कॉपर के अंदर आपको मिलेगा, जो 1.5 एम्पेयर पे चलता है, बिजली भी बहुत कम लेता है। बड़े बड़े गीजर जो आपके मीटरों की मत मार देते हैं, तो जनाबे अली अब आपकी टेंशन दूर। 3 सेकंड के अंदर आपका किचन का पानी, वॉशरूम का पानी, नहाना चाहें, सर्दियां आ रही हैं, फुल मजे से गर्म पानी से नहाएं। 3 सेकंड के अंदर पानी गर्म और 1.5 एम्पेयर पे चलेगा। तो जनाबे अली पूरे पाकिस्तान में इसकी डिलीवरी मिलेगी, पूरे लाहौर के अंदर डिलीवरी मिलेगी। सिर्फ और सिर्फ 3500 रुपए के अंदर आपको मिलेगा पूरे पाकिस्तान में। अगर आप हमसे ये बाय करना चाहते हैं मिनी इलेक्ट्रिक गीजर, तो हमसे राब्ता करें। हमारा फोन नंबर है 032345111388। लोकेशन मून मार्केट, इकबाल टाउन।